मेरे दोस्तों, आप में से बहुत कोई ट्रेन में सफर किए होंगे तो आपके दिमाग में एक सवाल जरूर आता होगा कि ट्रेन का ड्राइवर अगर सो जाएगा तो क्या हो सकता है। तो आप में से बहुत कोई का जवाब होगा कि ट्रेन पलट जाएगा या गिर जाएगा। ट्रेन के इंजन में विजिलेंस कंट्रोल नाम की एक ऐसी डिवाइस लगी हुई रहती है जो ये नोटिस करते रहती है 1 मिनट के अंदर ट्रेन के ड्राइवर ने ना ही ब्रेक लगाया, ना ही स्पीड बढ़ाया, ना ही हॉर्न बजाया, तो ड्राइवर के पास 72 सेकंड के अंदर एक ऑडियो नोटिफिकेशन आ जाता है जो ड्राइवर को उसे एक बटन दबाकर बंद करना होता है। वहीं अगर कोई ड्राइवर उसे बंद नहीं करता है तो ट्रेन में ऑटोमेटिक ब्रेक लगना शुरू हो जाएगा और ट्रेन 1 किलोमीटर के अंदर ही रुक जाएगी।